जितनी सफाई हुई हुई है और जिस तरह से मौसम साफ पड़ा हुआ है और आसमान पे सितारे चमक रहा है, ये तो ये बता रहा है कि सिस्टम के अंदर बहुत बड़ी तब्दीली आई है। हैं? किधर गया वो आंधी तूफान? किधर गए बादलों के लश्कर? किधर गई वक्फे वक्फे से बारिश तुम्हारे साइंस पढ़ने वालों की? है? सिस्टम के अंदर से सब कुछ गायब हो गया, या भाग गया या बदल गया? किसी ने कुछ किया लॉज ऑफ नेचर के साथ? तो लॉज ऑफ नेचर खुद थोड़ी काम कर रहे थे, वो तो किसी के कंट्रोल में है। वो अपना कंट्रोल दिखा रहा है। वो नहीं चाहेगा तो किसकी मजाल है जो आंधी तूफान चलाएगा और पानी बरसाएगा? अल्लाह जब तक ना करे, किसी के बाप की औकात है जो आसमान और ज़मीन में कुछ कर सके उसके मुकाबले पे? अल्लाह अकबर।